नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनूप कुमार। आप देख रहे हैं रियल ए के सपोर्ट। तो आज का मैं वीडियो लेके आया हूं अमित भड़ाना जैसे साउंड इफ़ेक्ट कहां से डाउनलोड किए जाते हैं और नो कॉपीराइट में। तो ये सब मैं बताने वाला हूं, तो बने रहिए इस चैनल पे। तो आज का वीडियो मैं लेके आया हूं, जैसे कि आपको सुना भी देता हूं। फॉर्मेट MP3 में मैंने जो साउंड इफ़ेक्ट मैंने रखे हैं वो मैं सब आपको देने वाला हूँ। तो आप भी फ़नी वीडियो में यूज कर सकते हैं, आप भी अच्छा वीडियो बना सकते हैं। तो आज जो अमित भड़ाना जी बहुत ही ऊंचे यूट्यूबर हो गए हैं, जैसे कि कम से कम 14 मिलियन सब्सक्राइबर इनके हो गए हैं और बहुत ही नाम कमा लिया है इंडिया में, या जैसे कि देश विदेशों में आप तो जानते होंगे। तो बहुत ही अच्छे मुझे भी वीडियो लगते हैं इनके, बहुत ही अच्छे बनाते हैं वीडियो। जैसे कि दिल नहीं करता कि वीडियो को मैं थोड़ा भी कट करूं। तो वीडियो देखने में बहुत ही मज़ा आता है, मैं वीडियो को पूरा देखता हूँ इनका। तो आपको मैं सुना देता हूँ। अगर आप गूगल से कहीं से डाउनलोड करते हैं तो आपको कॉपीराइट क्लेम आ सकता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है। आप हमारे चैनल पे कमेंट करिएगा तो आपको और भी साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। तो आपको मैं दिखाता हूँ अमित भड़ाना जी के मैंने बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट रखे हैं। तो आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ से। तो जाता हूँ फोल्डर में। तो आपको सुना भी देता हूँ कहाँ पे रखे हैं। आप देख सकते हैं अमित भड़ाना साउंड इफ़ेक्ट ऑडियो फ्रॉम यूज वीडियो MP3। तो यहाँ से आप ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे 4-5 मैंने रखे हैं, क्योंकि एक में कम से कम 50 या 25-30 होते हैं साउंड इफ़ेक्ट। इन्हें हमें काट काट के लगाना है और बहुत ही अच्छा वीडियो एक बना लेना है। तो आपको मैं सुना देता हूँ। Run. Bonk. It's going down for real. लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कर लो। तो मैं बता दूं और भी साउंड इफ़ेक्ट लेने हैं तो हमारे चैनल पे बने रहिए और कमेंट करिए, और भी साउंड इफ़ेक्ट आपको मिल जाएंगे अमित भड़ाना जी के। तो आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए। थैंक फॉर वाचिंग। आप बने रहिए हमारे चैनल पे। आज का वीडियो बस इतना। और भी साउंड इफ़ेक्ट लेने हैं तो कमेंट करिएगा वीडियो में।